एक दिन तोता बहुत सारे अंडे देता है, लेकिन जंगल में सभी जानवर भूख से मरने लगते हैं। तोता यह देखकर उदास हो जाता है और एक ट्रक में अंडों को रखता है और बेचने के लिए लेकर जाता है। अब तोता अंडों को एक लाल तोता को बेच देता है और उसे एक ट्रक भर के खाना लेता है और जंगल की ओर लेकर आता है। फिर तोता सभी जानवरों को खाना खिलाता है और सभी जानवर खाना खाकर अपनी अपनी पेट भरते हैं। लेकिन यह तोता रोने लगता है क्योंकि तोता ने अपने सारे अंडे बेच दिया है। फिर भी किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं